सभी को नमन, सभी को ओम। तो आज हम उज्जाई प्राणायाम का अभ्यास करेंगे। थायराइड, टॉन्सिल, गले के रोगों से बचे रहने के लिए, खराटों से बचे रहने के लिए उज्जाई प्राणायाम। उज्जाई प्राणायाम में हम श्वास को पहले बाहर छोड़ देते हैं, फिर गले को सिकोड़ कर, जैसे मुट्ठी बंद करते हैं ऐसे गले को सिकोड़ कर आवाज़ को अंदर को खींचते हैं। जब पूरा खींच लेते हैं उसके बाद जलंधर बंद लगाते हैं, फिर जलंधर बंद खोलकर दाहिने हाथ के अंगूठे से दाहिने नासिका बंद करके बाएं से श्वास को छोड़ देते हैं। तो देख लें एक बार इसको, उसके साथ साथ फिर आप भी कर सकते हैं। मैक्सिमम भर लिया, फिर जलंधर बंद लगाया, थोड़ी देर रुका, जलंधर बंद को खोल दिया, दाहिने हाथ के अंगूठे से दाहिने नासिका को बंद करके बाईं से श्वास को बाहर छोड़ दिया। तो गर्म श्वास पूरा बाहर निकाल दिया। तो इसको सीधा भी कर सकते हैं, अगर वह श्वास को बाहर नहीं छोड़ना, ऐसे ही बैठे नॉर्मल बैठे हुए हैं आप, श्वास को अंदर को खींचें। मैक्सिमम भर लिया, जलंधर बंद लगाया, थोड़ी देर होल्ड किया, जलंधर बंद खोल लिया, दाहिने हाथ के अंगूठे से दाहिने नासिका बंद करके बाईं नासिका से श्वास को बाहर छोड़ दिया। तो उसके बाद गले की मसाज कर ली, ऊपर से नीचे, लार को अंदर निकल दिया। तो इस प्रकार कर सकते हैं। जब शुरुआत कर रहे हैं, आपको नहीं हो रहा पूरा तो कोई बात नहीं, थोड़ा थोड़ा कर सकते। थोड़ा थोड़ा कैसे करना, इस प्रकार थोड़ा थोड़ा करें। जब होने लगे तो फिर आपने पूरा करने का प्रयास करना है। तो इसको करने से आवाज़ को हमने अंदर को खींचना है, ये ध्यान रखना है, बाहर को नहीं करना। अंदर को खींचेंगे तो अंदर को खींचेंगे, गला सुकड़ेगा। जब गला सुकड़ेगा तो इसका मतलब ठीक हो रहा है। तो इस प्रकार उज्जाई प्राणायाम करके हम थायराइड, टॉन्सिल, गले के रोगों से बचे रह सकते हैं। खराटे जिनको बहुत आते हैं, खराटे आने बंद हो जाते हैं।